हेलो दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल नेमिंग क्रेशन में तो आशा करती हूँ आप सभी लोग बहुत ही खुश और मस्त होंगे तो आज मैं सहर में जनमे लड़कों के बिल्कुल यूनिक नेम लेकर के आई हूँ अगर आप भी ऐसे नाम चाहते हैं तो हमारे साथ बने रहिए वीडियो के इंट तक अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो एक प्यारा सा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंट के साथ शेयर करिएगा फर्स नेम इस रोमेश, रोमेश की मीनिग होती है लौर्ड विश्नु तो बहुत ही सुन्दर और खुबसूरत नेम है next name is अध्यान, अध्यान की मीनिक होती है unique, तो A letter से बहुत ही खुबसूरत name है next name is धुरुविश, धुरुविश की मीनिक होती है shadow of shiv, मतलब भगवान shiv की छाया next name is जियान, जियान की मीनिक होती है happy, means khush, तो बहुत ही प्यारा नेम है next name is यान्शिक, यान्शिक की मीनिक होती है शक्ती, जो बहुत ही प्यारा और खुबसूरत है next name is श्रियांग, श्रियांग की मीनिक होती है frame, miss प्रशदी, next name is अनितेज अनितेज की मीनिक होती है endless, जो कभी खतम नहूँ, next name is प्रकुल, तो बहुत ही प्यारा नेम है पी लेटर से friends अगर अभी तक आपने like नहीं किया है तो please like कर दे next name is यज्विन, यज्विन की meaning होती है धार्मी जो बहुत ही खुबसूरत name है next name is प्रयान प्रयान की meaning होती है intelligent means बुद्धिमान, next name is भाविन, भाविन की meaning होती है winner means विजेता, next name is निशित, निशित की meaning होती है night तो बहुत ही प्यारा name है friends अगर आप हमाई चैनल पे नए हैं तो please चैनल को subscribe करें और bell icon पे click जरूर करें next name is यशिल, यशिल की meaning होती है fame next name is इवान, इवान की meaning होती है later means नेता next name is रुद्रांश रुद्रांश की meaning होती है part of रुद्रा means भगवान शिव का अंस next name is मोक्षित मोक्षित की meaning होती है liberation तो बहुत ही प्यारा name है I hope friends आज की वीडियो आपके लिए helpful रही होगी आपने कौन सा नेम चूस किया है हमें comment section में जरूर बताइएगा और वीडियो अच्छे लगती है चैनल को सब्सक्राइब बैल आइकन पे क्लिक जरूर करिएगा मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए बाइ-बाइ थैंक्स पर वाचिंग